किलर कफ सिरप 17 जन जीवन नेबा परे आरंभ होईछि एक्शन। सबु राज्य केंद्र शासित अंचल एवं ड्रग्स कंट्रोलर सह वीडियो कॉन्फ्रेंस रे बैठक करिसेंती केंद्र स्वास्थ्य सचिव। मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, केरल रे बैन करा जायतिबा बेले 6 राज्य रे चलिछि जांच। कोल्ड्रिफ कफ सिरप प्राथमिक जांच रु जो तथ्य आसी ता अत्यंत सांघातिक। ए कफ सिरप रे रही 48.6% डाइथाइलिन ग्लाइकॉल। यही विषाक्त केमिकल सीधासलख हार्ट एवं किडनी को क्षति करिथाए। किलर कफ सिरप कोल्ड्रिफ मध्य प्रदेश, तमिलनाडु, केरल रे बैन। 6 राज्य रे चली जांच। मध्य प्रदेश एवं राजस्थान रे 17 जनक मृत्यु पर आरंभ होईछि एक्शन। कोल्ड्रिफ कफ सिरप तैयारी करुवा कंपनी श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स विरोध में कड़ा एक्शन नेबाकू तमिलनाडु फूड एंड ड्रग्स एडमिनिस्ट्रेशन एफडीए को चिठी लिखिला सेंट्रल ड्रग्स कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन बा सीडीएसईओ। सेबडे 2 वर्षरू कम बयसर शिशु को कफ सिरप न देबाकू केंद्र सरकार एडवाइजरी जारी करिसेंते। सब राज्यर ड्रग्स कंट्रोलर बैठक करुछंते। बच्चों की डेथ हुई है, इसमें पॉइजनस सब्सटेंसेस पाया गया है जांच के दौरान। उसके आधार पर जिन के यहाँ जितना स्टॉक रिमेनिंग था उसको जब्त किया जा रहा है। अभी यहाँ जब्ती की कार्रवाई चल रही है। इनके यहाँ 248 बोतल का स्टॉक है। ए किलर कफ सिरप मध्य प्रदेश रे 32 दिन रे 14 शिशुंक जीवन नैथिबा बेले राजस्थान रे 3 जनक जीवन नैछि। मृत शिशुंक बयस 1 ରୁ 5 वर्ष भितरे मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा रे शिशुंक मृत्यु पर प्रशासन एक्शन को आसिछि। एक कफ सिरप प्रेस्क्राइब करिथिबा डाक्टरों को गिरफ्त करा जायछि। श्रीसान फार्मास्यूटिकल्स विरुद्ध रे मामला रुजु होईछि। कंपनी को सील कर दिया जायछि। तो उसमें पता चला कि यहाँ से माल की सप्लाई हुई है। ये डिस्ट्रीब्यूटर हैं यहाँ। तो कलेक्टर महोदय एवं एसडीएम महोदय रांची के निर्देशन में यहाँ आके संबंधित जो गोदाम जहाँ पे सिरप रखी गई थी उसको सीलिंग की कार्रवाई की गई है। तमिलनाडु कांचीपुरम रे तैयारी हेउतबा कोल्ड्रिफ कफ सिरप प्राथमिक जांच रु जो तथ्य आसी ताहा अत्यंत सांघातिक। ए कफ सिरप रे रही 48.6% डाइथाइलिन ग्लाइकॉल, जहाँ एक विषाक्त केमिकल। डाइथाइलिन ग्लाइकॉल एक रंगहीन और गंधहीन अल्कोहल कंपाउंड। साधारणतः कफ सिरप कंपनी माने एहाकू अपमिश्रण करिथांते। फैक्ट्री के खिलाफ भी एफआईआर हो गई है और सेंट्रल ड्रग कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन जो होता है सीडीएसईओ उसने भी गंभीरता से संज्ञान लेते हुए और कौन सी कानूनी कार्रवाई उस तमिलनाडु की फैक्ट्री के खिलाफ हो सकती है वो कार्रवाई आगे बढ़ रही है। डाइथाइलिन ग्लाइकॉल केमिकल बॉल पॉइंट पेन काली, स्टाम्प पैड काली एवं किछि रंग तैयारी रे व्यवहार करा जाय। यह आम शरीर को जीवा मात्रे विष भली काम करे। यह शरीरर नर्व सिस्टम को हानि पहुंचाए। प्रथमे हार्ट और परे किडनी को क्षति करिथाय। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ 7।